तो मैंने फ्लिपकार्ट से 2 दिन पहले कुछ ऑर्डर किया था, मेरे पास आया है नथिंग। तो इसको हम अभी अनबॉक्स करने वाले हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। तो ये रहा नथिंग फ़ोन 3 का बॉक्स, जिसको मैं अभी तक 2 बार अनबॉक्स कर चुका हूँ। एंड ये रहा नथिंग फ़ोन 3 जो कि सच में बहुत ही क्यूट है। एंड ये रहा इसका बूट एनिमेशन। एंड इसको ओपन अप करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखता है। एंड ये रहे इसके बाकी बॉक्स कंटेंट, जहाँ पे ये रहा डाटा केबल, ये रहा सिम ट्रे इजेक्टर टूल। एंड क्योंकि इसके साथ चार्जर नहीं मिलता तो ये रहा CMF का 33 वाट का चार्जर, जो कि हमने अलग से खरीदा है। एंड ये रहा इसका टोटल बॉक्स कंटेंट्स। तो नथिंग अनबॉक्सिंग तो आपने देख लिया। ये एक सीरियस अनबॉक्सिंग बिल्कुल नहीं था। मैं बहुत दिनों बाद अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया। लास्ट मैंने क्लास 8 में बनाया था, वो भी 6-7 साल पहले। तो अभी ये अनबॉक्सिंग आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। बाकी मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।